चलो तो देखते हैं कितने टिश्यू पेपर इस लाइट को पानी में डूबने से बचा पाएंगे। मुझे तो लगता है 20 टिश्यू इसको पानी में डूबने से बचा लेंगे, मगर उसको देखने से पहले ये फोटो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दो। ऐसा कोई करेगा जो सच्चा मुसलमान है, आप मुसलमान हिंदू कमेंट में बता दो। एंड पर 20 टिश्यू इसको पानी में डूबने से बचा लेते हैं।